अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है आप लोगों की। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज की ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव और बहुत ही मज़े की होने जा रही है। उसकी वजह ये है कि हम अपने घर का हैवी से हैवी लोड जो है वो अपने मोबाइल फ़ोन से कंट्रोल करेंगे इंशाल्लाह, और सारी डिटेल बताऊंगा आप लोगों को। ये वीडियो आप लोग मुकम्मल देखिएगा, पूरी देखिएगा, ताकि आप लोगों को हर चीज़ पता चल सके। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ये मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। उसके ऊपर ये मुख्तलिफ़ तरह की वीडियो जो अभी आपकी स्क्रीन के सामने चल रही हैं ये मौजूद हैं, और आप लोगों को इससे बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। इसमें हर तरह की सोलर के रिलेटेड, इलेक्ट्रॉनिक्स के रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस, रिव्यूज़, अनबॉक्सिंग, इस तरह की सारी चीज़ें मिलेंगी। और बहुत सी ऐसी चीज़ें भी होंगी जो आपके पहले से इल्म में नहीं होंगी और वो आप लोगों के लिए फ़र्स्ट टाइम आपके इल्म में इजाफ़ा करेंगी। चलें शुरू करते हैं। अब सीन कुछ यूँ है कि आप अपने घर की फ्रिज हो गई, फ्रीज़र, एसी या इस तरह की कोई सी भी चीज़ जो है अब, या मोटर होगी पानी वाली, इन सब चीज़ों को आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन से कंट्रोल कर सकते हैं, उन पे टाइमर लगा सकते हैं। अच्छा, अब क्या-क्या चीज़ें उसके लिए चाहिए आप लोगों को, क्या-क्या आप जो है वो इस्तेमाल करेंगे उसके लिए। एक तो हमें चाहिए होगा ये स्मार्ट प्लग चाहिए या स्मार्ट सॉकेट चाहिए, ठीक है, जो मुख्तलिफ तरह की है। और दराज पे पाकिस्तान में अगर आप मौजूद हैं तो दराज के ऊपर ये मुख्तलिफ मुख्तलिफ तरह की जो स्मार्ट प्लग या स्मार्ट सॉकेट के नाम से जो हैं ये मौजूद हैं दराज पे भी, और दूसरे कुछ वेबसाइट्स पे भी जहाँ से आप परचेज़ कर सकते हैं। और दूसरे नंबर पे हमें चाहिए है मैग्नेट कॉन्टैक्टर। अच्छा, मैग्नेट कॉन्टैक्टर जो है ये हमें इसलिए चाहिए कि ये जो स्मार्ट प्लग्स हैं या स्मार्ट सॉकेट्स हैं ये माइनर सा लोड जो है वो उठाती हैं, मतलब हैवी लोड ये नहीं उठा सकती, हैवी लोड पे नहीं चलती ये, ठीक है। जबकि मैग्नेट कॉन्टैक्टर जो है इस पे हैवी से हैवी लोड आप डाल सकते हैं। आप लोगों में से काफ़ी सारे लोगों ने अपने पानी की टैंकी जो है, वाटर टैंक जो है, उसके साथ अगर फ्लूइड स्विच लगाया हुआ है तो आप लोगों ने नीचे डेफिनेटली मैग्नेट कॉन्टैक्टर लगाया हुआ है, जिसकी वजह से वो आप सारी चीज़ें कंट्रोल कर रहे हैं। ऑटोमेटिक आपका जो है वो पानी वाली मोटर जो ऑटोमेटिक जब पानी कम होता है तो वो ऑन हो जाती है। तो हम लोग जो है वो एक तो वाईफाई प्लग यूज़ करेंगे, दूसरे नंबर पे मैग्नेट कॉन्टैक्टर यूज़ करेंगे, जो कि डिफरेंट रेटिंग के हो सकते हैं, 10 एम्पेयर, 20 एम्पेयर, 25, 30, 40, 50, 100 एम्पेयर तक के ये मार्केट में मौजूद होते हैं, और लॉट के भी, ज़्यादातर लॉट के मिलते हैं, ठीक है जनाब। तो ये दो चीज़ें हैं जो हम इस्तेमाल करेंगे, वाईफाई, ये स्मार्ट सॉकेट या स्मार्ट प्लग, और दूसरे नंबर पे ये मैग्नेट कॉन्टैक्टर जो है वो। अच्छा, अब ये मैं आप लोगों को, ये मेरे पास मौजूद है एक जो मैग्नेट कॉन्टैक्टर मौजूद है, और ये स्मार्ट सॉकेट मेरे पास मौजूद है, स्मार्ट प्लग भी बोल सकते हैं। ये मुख्तलिफ रेटिंग के है, जैसे इसके पीछे जो स्टिकर लगा हुआ आप देख सकते हैं। आप अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक जो है वो मैग्नेट कॉन्टैक्टर ले सकते हैं। ये 25 एम्पेयर का, यहाँ पे ये देखें 25 एम्पेयर लिखा हुआ है, और ये स्मार्ट सॉकेट है या स्मार्ट प्लग है जो कि वाईफाई से कंट्रोल होता है। और आप इसमें टाइमर लगा सकते हैं। ये फॉर एग्जांपल आप अगर फ्रिज को ऑन ऑफ करवाना चाहते हैं, जी रात 1 बजे फ्रिज बंद हो जाए और सुबह 8 बजे ऑटोमेटिक ऑन हो जाए, तो ये प्लग की आप सेटिंग कर सकते हैं। और इस तरह फ्रिज जो हो गया, या किसी भी चीज़ के साथ आप इसे लगा सकते हैं। अब इसके इस स्मार्ट जो सॉकेट है, स्मार्ट प्लग है, इसकी एक डिटेल में ऑलरेडी वीडियो मौजूद है पहले से, जो मैंने अनबॉक्सिंग की हुई थी इसकी, कि इसकी अनबॉक्सिंग की थी और इसके अंदर क्या चीज़ें हैं वो भी मैंने डिटेल में बताई थी। वो लिंक भी शेयर कर दूंगा, वो देखना चाहे तो ये देख सकते हैं। फिलहाल मैं आप लोगों को यहाँ पे थोड़ा सा इस सॉकेट के अंदर होता क्या है, स्मार्ट प्लग या स्मार्ट सॉकेट के अंदर है क्या, वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। प्लस इसका जो है इसके अंदर इसकी यूज़र गाइड जो है वो भी दिखाऊंगा। इस स्मार्ट सॉकेट की या स्मार्ट प्लग की जो सारी सेटिंग जो है वो इंटरनेट पे मौजूद है, इनकी वेबसाइट पे भी मौजूद है। इस डब्बी के अंदर भी ये सारी चीज़ें मौजूद हैं कि आप लोगों ने इसे किस तरह इस्तेमाल करना है, इसकी सेटिंग किस तरह कर सकते हैं आप लोग। तो सारी डिटेल में ये चीज़ें इसके ऊपर मौजूद हैं, और इनकी अपनी वेबसाइट के ऊपर भी मौजूद हैं, तो आप वहाँ से देख के इसकी सारी सेटिंग कर सकते हैं। ये सारी अब डिटेल में सेटिंग लिखी कि आप लोगों ने कनेक्ट किस तरह करना है,
इसके लिए मोबाइल फ़ोन में एक ऐप इस्तेमाल होती है, उसके बारे में भी मैं आपको अभी बताऊंगा कि वो ऐप कौन कौन सी है। वो ऐप के ज़रिए आप इस स्मार्ट प्लग को जो है वो अपने मोबाइल फ़ोन के साथ कनेक्ट कर लेंगे और फिर जो सेटिंग जिस तरह की चाहेंगे वो सेटिंग आप इसमें कर सकते हैं। ये सारी डिटेल लिखी हुई है। यहाँ पे ये सारी तरतीब से लिखी हुई है, ये सारी ऊपर ब्लैक वाले में तरतीब से कंटिन्यूसली सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। अब स्मार्ट प्लग के अंदर क्या है, मैं जस्ट एक दफ़ा आप लोगों को शॉर्ट सा अंदर से दिखा दूं क्या है। डिटेल में वीडियो बनाने का मकसद ये होता है कि आप लोगों को जो चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं वो उसके बारे में आप लोगों को हर चीज़ पता हो, अंदर क्या है बाहर क्या एंड सो ऑन। ये इसके अंदर है। अच्छा, इसमें हम इस स्मार्ट प्लग को इस्तेमाल करेंगे मैग्नेट कॉन्टैक्टर जो है, मैग्नेट कॉन्टैक्टर जो है उसको ऑन ऑफ करवाने के लिए, मतलब उसकी रिले को ऑन ऑफ करवाने के लिए। ऑलरेडी इसमें रिले मौजूद है। अगर छोटा सा लोड है, आपका कोई छोटा लोड है, तो आप डायरेक्टली ये स्मार्ट प्लग भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन हैवी लोड जैसे पानी वाली मोटर है, फ्रीज़र है हमारा, और इसके लिए फ्रिज है जनाब, इस तरह की कोई हैवी लोड वाली चीज़ है तो फिर ये डायरेक्टली आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। आप लोगों को इसके साथ मैग्नेट कॉन्टैक्टर लगाना ही पड़ेगा। अब शॉर्ट सा है कि हम इसे अटैच कैसे करेंगे उसके बारे में मैंने ये कुछ चीज़ें अरेंज की हुई हैं, वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये है, जैसे जनाब ये देख रहे हैं आप स्क्रीन पे, मैं जूम आउट कर रहा हूँ फिर जूम इन करूँगा। हम लोग इस्तेमाल कैसे करेंगे कि इस जो स्मार्ट प्लग है इसे हम डायरेक्टली अटैच कर देंगे अपने प्लग के साथ, ये इस प्लग के साथ अटैच कर देंगे। ठीक है जी। फिर इस स्मार्ट प्लग से जो हमें आउटपुट मिलेगी ना, इस स्मार्ट प्लग से जो आउटपुट मिलेगी, इस आउटपुट को हम जो रिले है ना हमारे मैग्नेट कॉन्टैक्टर की रिले, उससे ऑन ऑफ करवाएंगे इस स्मार्ट प्लग की वजह से, क्योंकि उस रिले का लोड जो है वो ना होने के बराबर है। तो हमारा ये जो स्मार्ट प्लग है ये बिल्कुल सेफ रहेगा, जलेगा नहीं, इसकी अपनी रिले ख़राब नहीं होगी। तो इस मैग्नेट कॉन्टैक्टर को हम ऑन ऑफ इसकी रिले को करवाएंगे इस स्मार्ट प्लग से। उसके बाद इस मैग्नेट कॉन्टैक्टर को हम जो है वो मेन लोड देंगे जो हम लोगों ने इस्तेमाल करना है फ्रीज़र को चलाने के लिए, 220 वोल्ट मेन देंगे। और यहाँ से फिर हम इसमें से मैग्नेट कॉन्टैक्टर में से आउटपुट लेंगे और हमारी जो फ्रीज़र वाला बोर्ड है या मोटर वाला बोर्ड है या फ्रिज वाला बोर्ड है उसमें देंगे और फिर अपनी फ्रीज़र की, फ्रिज की या मोटर की तारें इसमें लगा देंगे। ठीक है। अब आप जो है इस स्मार्ट प्लग को अपने मोबाइल फ़ोन से कंट्रोल करेंगे। ठीक है जी, ऑन ऑफ करा सकते हैं, टाइमर सेट कर सकते हैं। तो ये उस सेटिंग के मुताबिक आपका जो मैग्नेट कॉन्टैक्टर है उसे ऑन ऑफ करवाएगा, आपकी सेटिंग की हुई है। ये ऑन ऑफ करवाएगा तो फिर आप लोगों ने जो भी लोड आगे लगाया हुआ उसे ये कंटिन्यू कर लेगा, उसे उसी तरह चलाएगा। ठीक है जनाब, उम्मीद है आप लोगों को ये डायग्राम कुछ समझ आ गई होगी कि आप लोगों ने किस तरह इसे इस्तेमाल करना है। अच्छा, इसे हमने इस्तेमाल करने की वजह ये है कि अगर डायरेक्टली कोई ऐसी चीज़ लेते हैं, फॉर एग्जांपल हम जो है वो वाईफाई वाला ब्रेकर ले लेते हैं, कुछ ऐसी चीज़ ले लेते हैं, वो 6000 7000 7500 रुपए के करीब करीब होता है। तो ये एक सस्ता भी है और बेहतरीन हल भी है, आप लोग इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, अब इसके अलावा जो एक चीज़ और मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ वो ये है कि मैंने अपने घर पे जो अपने फ्रीज़र को ऑन ऑफ करवाने के लिए, मैं आपको अगर वो चीज़ दिखाऊं, ये टोया स्मार्ट की ऐप है। ये आप जो है वो डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेंगे और अपने मोबाइल फ़ोन के साथ अटैच कर देंगे। मोबाइल फ़ोन के साथ आपने अपने स्मार्ट प्लग को अटैच किस तरह करना है, इस वीडियो के एंड पे मैं वो छोटा सा क्लिप आपको बता देता हूँ, उससे भी आपको समझ आ जाएगी। और उस प्लग के डब्बे के अंदर मौजूद, डब्बी के अंदर मौजूद जो यूज़र गाइड है उससे भी आपको पता चल जाएगा। तो ये टोया ऐप है। अच्छा, मैंने अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल की हुई है। अब ये है जनाब उसका, ये ऐप ओपन करें तो इस तरह की ओपन होती है। इसमें आप देखें ये फ्रीज़र स्मार्ट प्लग, ये वाला
ये मैंने अपने फ्रीज़र को लगाया हुआ है, ठीक है। जब टोया ऐप आप ओपन करते हैं तो उसमें ये मौजूद है। अच्छा, अब जब मैं फ्रीज़र को, स्मार्ट प्लग को इसे क्लिक करता हूँ तो नेक्स्ट जो है वो स्क्रीन ओपन होती है ये इस तरह की, ठीक है जी। अब इसमें दो तीन चीज़ें हैं। नंबर वन, अगर ऑन ऑफ करवाना है तो डायरेक्टली ये बटन मौजूद है, इससे आप ऑन ऑफ करवा सकते हैं, ठीक है जनाब। अच्छा, अब अगर आपने टाइमर सेट करना है तो उसके लिए इसके एंड पे ये यहाँ पे ये टाइमर का ऑप्शन है। मैं जूम इन करके आपको दिखाता हूँ। इस ऐप के ये एंड पे टाइमर आप देख रहे हैं। थोड़ा सा और जूम इन कर लेता हूँ, ये वाला, ठीक है जी। तो जब आप इसे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट जो है वो ये स्क्रीन आती है। आप ये देखें, इसमें आप ऑन ऑफ की टाइमिंग सेट कर सकते हैं। ये जैसे मैंने सेट किया हुआ जी, रात 1 बजे मेरा फ्रीज़र बंद हो जाए, स्विच ऑफ, और सुबह 8 बजे जो है वो ऑन हो जाए, ठीक है। तो ये सेटिंग मैंने इसकी की हुई है। आप अपनी मर्जी के मुताबिक भी सेटिंग कर सकते हैं। तो गर्मियों में एक तो बिजली महंगी है और इस तरह के दूसरे मामलात हैं, तो जो मिडल मैन है मेरे जैसा बंदा, वो कहता है यार को 2-4 घंटे के लिए फ्रीज़र बंद भी कर देंगे रात को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बिजली की बचत हो जाएगी। तो मैं ये चीज़ इस्तेमाल करता हूँ, आप लोग भी इस चीज़ को इस्तेमाल करें। तो ये इसकी सेटिंग है, ठीक है जी। तो जैसे कि मैंने पहले बताया है कि ये सारी सेटिंग आप लोगों को उम्मीद है समझ आ गई होगी। फिर भी कोई चीज़ आप लोगों ने पूछनी हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। अच्छा, इसके लिए मार्केट में मुख्तलिफ तरह के मौजूद हैं प्लग, जैसे ये है एक, आप दराज पे लिखेंगे ना स्मार्ट प्लग या स्मार्ट सॉकेट, तो वो काफ़ी सारी चीज़ें आ जाएंगी उसमें। ये मौजूद है एक, ठीक है जनाब, एक ये है। तो डिफरेंट टाइप्स के हैं। हम लोगों ने सिर्फ इससे अपना जो रिले है ना, मैग्नेट कॉन्टेक्टर की रिले, उसे ऑन ऑफ करवाना है, क्योंकि हमारा जो मैग्नेट कॉन्टेक्टर है उसने ही असल में लोड उठाना है आगे से। तो ये जो है उस रिले को बड़ी आराम से, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, बड़े आराम से जो है वो उसे ऑन ऑफ करवा देगा। अब ये सारा सिनेरियो था कि आप इसे इस्तेमाल करते हुए किसी भी तरह का हैवी लोड जो है उसे ऑन ऑफ करवा सकते हैं ऑटोमेटिकली, तो कोई इशू नहीं होगा आपको। अब चलते हैं जनाब, जो सेटिंग है कि आप जो है वो इस ऐप को कैसे कनेक्ट कर सकते हैं अपने स्मार्ट प्लग के साथ। दो तरह की ऐप ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं, एक है स्मार्ट लाइफ के नाम से और एक है टोया स्मार्ट के नाम से। मैं टोया स्मार्ट इस्तेमाल करता हूँ। तो ये इसमें फर्दर जो है इसकी सेटिंग है कि आप किस तरह आप इसे अटैच कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के साथ। इसके लिए जो है आपको एक वाईफाई का कनेक्शन भी चाहिए आर्जी तौर पे। मतलब वाईफाई का कनेक्शन सिर्फ सेटिंग करने के लिए, कि एक दफ़ा सेटिंग कर लेंगे ना, उसके बाद वाईफाई बंद भी होगा ना, तो फिर भी वो स्मार्ट प्लग जो है प्रॉपर काम करेगा, जो आपने पहले से सेविंग की हुई है उसके अंदर, जो पहले से फीड की हुई है सेटिंग सारी, वो उसी तरह चलेगी। नो इशू एट ऑल। सिर्फ सेटिंग करते वक्त आप लोगों को एक दफ़ा चाहिए है। तो आप ये अब छोटी सी 1-2 मिनट की बाकी इसकी सेटिंग है। ये ऐप ओपन की है। अब इसके अंदर आप प्लीज़ गौर से देखिएगा। उसके बाद ये प्लस का बटन यहाँ पे है, ऐप ओपन करने के बाद ये प्लस का बटन है। फॉर एग्जांपल हम लोगों ने ये अटैच किया है स्मार्ट प्लग, तो ये प्लस का बटन अटैच, इसे क्लिक करेंगे। उसके बाद ये आगे फर्दर मुख्तलिफ तरह के जो स्मार्ट प्लग, स्मार्ट सॉकेट, इस तरह की चीज़ें। हम जाएंगे इलेक्ट्रिकल में। इलेक्ट्रिकल के अंदर ये आगे डिफरेंट चीज़ें हैं, स्विच हैं, पावर स्ट्रिप्स हैं, सॉकेट्स हैं एंड सो ऑन। हम लोग जो है वो सॉकेट, वाईफाई सॉकेट को फिर सेलेक्ट करेंगे अगर आप ये इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर कोई और चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो फिर आपने उसके मुताबिक, उसकी यूज़र गाइड के मुताबिक आपने करना है। यहाँ पे आप नेटवर्क सेलेक्ट करेंगे और पासवर्ड सेलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट करेंगे, तो आपका वाईफाई जो है वो इस सॉकेट के साथ अटैच होगा, वाईफाई, ठीक है। वाईफाई इसके साथ कनेक्ट होगा और फिर आपके मोबाइल फ़ोन के साथ जो है वो अटैच हो जाएगा। ये दी गई हदायत के मुताबिक जो है वो अमल करते हुए नेक्स्ट करें। और यहाँ पे से
रेडियो बटन को क्लिक करें और आपकी जो वो डिवाइस ऐड करने का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। जैसे ये देख रहे हैं आप, और ये आपका जो स्मार्ट सॉकेट है वो ऐड हो गई है। आप इसे नेम दे सकते हैं, जैसे मैंने अपने वाले को नाम दिया हुआ था फ्रीज़र का, ताकि उससे मुझे आइडिया हो जाए कि ये वाला जो है वो किस चीज़ का है। यहाँ पे हम फॉर एग्जांपल टेस्ट फैन 1 कर देते हैं, तो ये आ गया हमारा। ठीक है, यहाँ से इसे डन कर दें और वापस आप जाएं तो ये आपका वो मेन वही आ गया जो मैंने आप लोगों को दिखाया था। ये ऑन ऑफ के लिए है, टाइमर के लिए ये है कि अगर आपने टाइमर लगाना है कि डेली इतने बजे ऑन हो जाए और इतने बजे ऑफ हो जाए एंड सो ऑन, इस तरह की चीज़ें ये आप देख सकते हैं। यहाँ से हम जब ऑन करते हैं तो ये जो फ़ैन है इधर ये ऑन हो जाता है और ऑफ करते हैं तो फ़ैन ऑफ हो जाता है। तो ये इसकी छोटी सी सेटिंग थी और उम्मीद है आप लोगों की चीज़ अच्छी लगी होगी। अब आप जो है एक चीज़ जो और मैं आप लोगों से डिस्कस करना चाहूँगा कि इस मैग्नेट कॉन्टेक्टर को और वाईफाई को आप किसी एक बॉक्स में भी लगा के, किसी बॉक्स के अंदर भी लगा के आप जो है वो इसे प्रॉपर दीवार के साथ अटैच कर सकते हैं ताकि ओपन ना रहे, बुरा ना लगे एंड सो ऑन, इस तरह की चीज़ें। अच्छा, इसे आप अपने देसी यूपीएस के साथ अटैच कर सकते हैं, कोई छोटा सोलर इन्वर्टर है उसके साथ अटैच कर सकते हैं। देसी यूपीएस यूपीएस है फॉर एग्जांपल, या देसी सोलर इन्वर्टर है, आप लोगों ने दिन के टाइम उसे ऑफ रखना है और उसकी वापडा को और रात के टाइम ऑन रखना है, तो भी ये सेटअप आप इस्तेमाल सकते हैं। वाईफाई सॉकेट लें, मैग्नेट कॉन्टेक्टर इस्तेमाल करें और दिन का टाइम इसमें सेट कर दें जी, सुबह 9 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक जो है वापडा जो देसी सोलर इन्वर्टर है उसका ऑफ रहे और उसके बाद ऑन हो जाए। तो इस तरह की काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आप इन दोनों की मदद से कर सकते हैं। उम्मीद है आप लोगों को आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। काइंडली मेरा ये चैनल है, इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस पर बहुत सारी चीज़ें जो मौजूद हैं और होप्स आपको वो सारी चीज़ें पसंद आएंगी और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।